मेरा नाम मधुसूदन बंसल है। मैं यहाँ पोस्ट ऑफिस में गंगानगर में काम करता हूँ, आरएमएस के अंदर। मुझे लगभग 3 साल से ये सर्वाइकल का और बैक पेन की प्रॉब्लम थी। कुछ ऑफिस वर्क या सीटिंग की वजह से लगातार काम करने में दिक्कत चल रही थी। अब मैंने डॉक्टर साहब से इलाज करवाया है। अभी लगभग कोई 15-20 मिनट हुए, मुझे काफी आराम है। और डॉक्टर साहब से मिलने का एक जो कारण था वो ये था कि यहाँ किसी प्रकार की मतलब कोई दवाई वगैरह या कोई सिरिंज या कोई एमआरआई वगैरह कोई जांच नहीं कराई, खुद ही अपनी तरफ से हाथों से ही जांच की है और हाथों से उसका ट्रीटमेंट किया है। अभी मुझे काफी अच्छा लग रहा है। तो मैं रिकमेंड करूंगा कोई भी जो काफी टाइम से जो परेशान है वो एक बार जरूर कंसल्ट करे डॉक्टर साहब से। काफी अच्छा ट्रीटमेंट मतलब मिला मुझे, इनकी तरफ से काफी अच्छी सपोर्ट मिली। दूसरे इलाजों को और इस इलाज को आप कैसे डिफरेंशिएट करेंगे? और जिनको सर्वाइकल या डिस्क पेन की समस्या है, स्पेशली उन मरीजों को आपने ऐसी स्पेशल चीज क्या पाई जो बताना चाहेंगे? स्पेशल सबसे बड़ी चीज ना कोई जांच है ना कोई दवाई है, और तुरंत 1 मिनट बाद जैसे ही ट्रीटमेंट खत्म हुआ उसके बाद में आराम है। अभी आपने भाग के देखा है? हाँ जी। पूरी स्पीड पे भाग के देखा है आपने? 3-4 राउंड लगाए हैं, अच्छे से चेक किया? हाँ जी। क्या कोई आपके डिस्क का दर्द हुआ भी? नहीं, अभी तो कोई दिक्कत नहीं लगी। गर्दन आपकी एक साइड घूमती नहीं थी? हाँ जी। अभी आपने अच्छे से घुमा के भी देख लिया, क्या वो कोई दर्द रहा भी? नहीं, अभी तो नहीं। काफी बहुत ज्यादा फर्क है, मतलब काफी रिलीफ हो गया है। मतलब जितना मेरे उम्मीद नहीं थी इतनी, उससे ज्यादा मतलब मेरी उम्मीद से ज्यादा मतलब वो हल्की हो गई गर्दन। क्या फुली सेटिस्फाइड है? हाँ जी, बिल्कुल।